सम्मानित नागरिकों नमस्कार। मैं प्रवीण मिश्रा आप सभी को होली की शुभकामनाएं दे रहा हूं और सभी के जीवन में उमंग आए इसी बात से लेकर भगवान से कामना करता हूं, ईश्वर से प्रार्थना करता हूं। आज काफ़ी खुशी का मौका है और कोई भी आपके जब शरण में आ जाता है तो उनको भी जीने का हक है और इन्हीं सारी चीज़ों को हम लोगों तक भी पहुंचाते हैं कि प्रकृति परमात्मा है। खुशी का क्षण है और ये क्षण अद्भुत भी है, अद्भुत नज़ारा है और यहाँ समर्पण है। सर्वोच्च समर्पण की पराकाष्ठा को हमने बहुत करीब से देखा है और ये देखा है कि जब आप एक पंछी के आसपास कुछ भी हरकत करते हैं तो वो फुर हो जाती है, लेकिन मैं पिछले 15-20 दिनों से देख रहा था ये किस तरह से बिहेवियर करते हैं। मैंने ये देखा कि जब इस कबूतरी ने यहाँ अंडे दिए और इसके बाद से शुरू में तो इनके हाव भाव से हमारे ऊपर संदेह होता था, लेकिन चूंकि शरण में आए हुए थे तो इसलिए हमने इनको जगह दिया, इनके लिए जो भी संभव हो सका वो किया और इस भाव से बिल्कुल भी नहीं किया कि हम कुछ कर रहे हैं। शरण में आए हुए को समुचित सम्मान देना ये हमारा एक फर्ज था, हमने देखा और ऐसा ही महसूस भी किया। आज आप देखिए भोजन के लिए संपूर्ण सब चीज़ है, लेकिन एक माँ होने के नाते इन्होंने अपने बच्चे को पूरा एक बार ढक लिया है और यही सर्वोच्च समर्पण का भाव है। जीवन का आधार प्रेम है और प्रेम का आधार समर्पण है। जब हम किसी भी भाव में रहते हैं और हम न प्रेम को आधार मानते हैं न समर्पण को आधार मानते हैं तो जीवन में कोई भी रिश्ते का कोई भी मोल नहीं होता है। परमात्मा ने न जाने किस भाव में इनको हमारे पास भेजा है, लेकिन हम अपने तरफ से यही इनको कहना चाहते हैं कि आप जिस भाव में भी यहाँ आए हो परमात्मा ने आपको हमारे पास भेजा है। होली की शुभकामनाओं के साथ ऐसा ही रंग, ऐसा ही उमंग प्रकृति के हर प्राणी में, हर अवयव में हो और परमात्मा के दिए हुए हर एक अंश को हम इस तरह से आत्मसात करें अपने जीवन में कि जो शरणागत हैं उनको ज़रूर से समुचित सम्मान दिया जाए और उनके लिए जो भी कुछ बन पड़े वो किया जाए। आप सभी का बहुत धन्यवाद। पुनः उपस्थित होऊंगा नई जानकारी के साथ, तब तक बहुत ध्यान से रहिएगा। थैंक यू वेरी मच।